5 जगह हमारे शास्त्रों में बताई हैं कि जहां पर झूठ बोलने से कभी कोई पाप नहीं लगता। 5 जगह। स्त्रीषु नरम विवाहे च गौ ब्राह्मण हत्यारार्थे। स्त्रीषु नरम विवाहे च वित्यर्थे प्राण संकटे गौ ब्राह्मण हत्यारार्थे हास्यम परिहास्यम च। ये 5 जगह ऐसी हैं जहां पर कभी झूठ बोलने से पाप लगता ही नहीं है। खूब बोलियो। 5 जगह समझ में आ गई? अरे आपको पहले बताई तो होंगी, बोल गए? 5 जगह कौन कौन सी हैं जहां झूठ बोलने से पाप नहीं लगता है? बताओ। हाँ, राम राम राम। सुनी और भूल गए। पहली जगह है स्त्रीषु। पति को अपनी पत्नी से कोई बात छुपाने के लिए 100 बार झूठ बोलना पड़े तो कोई पाप नहीं लगता। ये बात हमारी माताओं को हजम नहीं होगी। बोले महाराज ये तो पहले से नहीं बताते हैं कुछ, और ये बात सुन के बिल्कुल नहीं बताएंगे। हाँ, ये तो पहले से नहीं बताते हैं। और सही बात है, पति ने अपनी पत्नी को कोई बात बताई तो गलती नहीं की, और ये कह दिया किसी से कहना मत, तो बहुत बड़ी गलती कर दी। ये बिना बताए रह नहीं सकती। और बताना क्या, बात सुनकर के ऐसा मुंह बना लेंगी, ऐसा चेहरा बना लेंगी कि सामने वाला समझ जाएगा कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है, वो समझ जाए। हाँ, तो पत्नी से कोई बात छिपाने के लिए झूठ बोलना पड़े तो बोल देना, कोई पाप नहीं लगेगा। दूसरा स्थान है झूठ बोलने का विवाहे च। किसी कन्या के विवाह में तुम्हारे झूठ बोलने से उस कन्या को बढ़िया घर और बर मिल रहा हो, हाँ, तो झूठ बोल देना, तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा। लेकिन तुम्हारे झूठ बोलने से बढ़िया घर और बर मिले तो बोलना। झूठ बोल करके तुमने उस बेटी को कहीं गलत जगह फंसा दिया तो सारी जिंदगी तुमको गालियां सुनाएगी। नर्म विवाहे च। विवाह में, किसी कन्या के विवाह में तुम्हारे झूठ बोलने से उसको बढ़िया घर और बर मिल रहा हो तो बोल देना, कोई पाप नहीं लगेगा। वित्यर्थे प्राण संकटे। तुम्हारे प्राण संकट में हो, तुम्हारी जीविका जा रही हो और वो झूठ बोलने से बच जाए तो बोल दीजिएगा, कोई पाप नहीं लगेगा। गौ ब्राह्मण हत्यारार्थे। कहीं गाय की, ब्राह्मण की हत्या हो रही हो और वो हत्या तुम्हारे झूठ बोलने से बच जाए तो बोल देना, सैकड़ों बार बोलना, कोई पाप नहीं लगेगा। और 5वां स्थान है झूठ बोलने का हास्यम परिहास्यम च। कभी कभी हम हंसी मजाक में भी झूठ बोल देते हैं, हाँ, तो उसका भी कोई पाप नहीं लगता है। हाँ? तो राजन, यहां तुम्हारी जीविका जा रही है, प्राण संकट में है, मना कर दो, फिर कभी